हेलो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में मैं आपको ड्राई कफ के बारे में बताऊंगा कि ड्राई कफ यानी कि सूखी खांसी, ऐसी सूखी खांसी जिसमें आपके चेस्ट में पूरा टाइटनेस बनी हुई है, गले में आपके दर्द हो रहा है, सांस लेने में आपको तकलीफ हो रही है, आपको अस्थमेटिक अटैक आ रहा है और साथ ही साथ आपको खांसी चल रही है और बहुत ज़्यादा छींकें आ रही हैं। तो इन सभी कंडीशंस के लिए होम्योपैथी में एक बहुत अच्छी मेडिसिन आती है, जस्टिशिया आदोटोडा। तो जस्टिशिया आदोटोडा 200 पोटेंसी में 5-5 ड्रॉप दिन में 3 बार आधा कप कुनकुने पानी में आप लेते हैं तो आपको काफ़ी रिलीफ मिलेगा।